स्वागत है आपका मेरी ब्लॉग पे। आज मैं जा रहा हूँ नई गाड़ी लेने के लिए और ये है हमारी नई गाड़ी। दीपक गाड़ी का मुआयना कर रहा है और बताना कैसी लगी गाड़ी आपको, और गाड़ी है कौन सी कमेंट करके ज़रूर बताना। और मम्मी ने जो है गाड़ी की चाबी ली और फिर मम्मी की हमने फ़ोटो खींची और साथ में भारती ने भी अपनी फ़ोटो खिंचाई गाड़ी में बैठकर। और उसके बाद हम गाड़ी लेकर हम घर चल दिए। यह है मेरी नई गाड़ी जो भी ढक रखी है। अब इसकी पूजा नहीं हुई है, तब तक ये ऐसी रहेगी।